ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨਾਲ ਧੱਕੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਖੰਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਗਿਲਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ ਖੰਨੇ ਵਾਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪੋਤੇ ਨੂੰ ਜਿਤਾਇਆ ਯਾਰੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ ਦਾਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਕਹਾਣ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਪੂਰਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮਲੀਓ ਮੇਟ ਕਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਪੋਤੇ ਤੋਂ ਕੀ ਆਸ ਰੱਖਦੇ ਜੇ ਉਹ ਪੋਤੇ ਤੋਂ ਕੀ ਆਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆ ਉਹ ਪੋਤਾ ਚਾਹੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਚਿੱਟੇ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਆ ਕਿ ਪੈਸਾ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦਾ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰ ਜਾਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਕਿ ਪੈਸਾ ਕਮਾਓ ਪੈਸੇ ਦੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਛੁੱਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਰਾਜੇ ਨੇ ਰਿਆਸਤਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਐਮਐਲਏ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਰਿਆਸਤ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਚਾਹੇ ਜਾਲੀ ਸ਼ਰਾਬ ਵੇਚ ਚਾਹੇ ਡੋਡੇ ਵੇਚ ਚਾਹੇ ਚਿੱਟਾ ਵੇਚ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਵੀ ਰਾਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹਿੱਸਾ ਭੇਜੀ ਜਾਈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੀ ਕਿਨੋ ਕਨੋਰਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਾਜਪੁਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈ ਲਓ ਘਨੌਰ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈ ਲਓ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾ ਕੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ 4 ਹਫ਼ਤਿਆਂ 'ਚ ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰ ਦੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਇਨਸਾਨ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਪਰ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕਰਦਾ ਆ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨੇ ਨੰਗਿਆ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਰਾਜਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਨੰਗਿਆ ਕੀਤਾ ਆ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾਧੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰ ਦੂੰ ਆਹ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਉਹ ਤਖ਼ਤ ਨੇ ਪੰਜਵੇਂ ਤਖ਼ਤ ਨੇ ਨੰਗਿਆ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਕਿ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਜਵਾਨੀ ਮਰ ਰਹੀ ਆ ਗਰੀਬ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਪੀ ਕੇ ਨਸ਼ੇ ਕਰਕੇ ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਖੰਨੇ ਵਾਲੇ ਵੀਰੋ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਜੁੰਮੇ ਇਹ ਗਿਲਾ ਰਹੂਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਖੰਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਗਿਲੇ ਕਿ ਖੰਨੇ ਵਾਲੇ ਚੋਂ ਸ਼ਰਾਬ ਬਣਦੀ ਸੀ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਐਮਐਲਏ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸੀ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵਿਕਦੀ ਸੀ ਜਵਾਨੀ ਮਾਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਵੀਰ ਮਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਭਰਾਓ ਇਹ ਮਜ਼ੇ ਲੈ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਇਹ ਉੱਥੇ ਵੇਖਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਏ ਘਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਹਿਣ ਪੈਂਦੇ ਵੀ ਵੇਖਣ ਨਹੀਂ ਗਏ ਤੇ ਰਾਜਾ ਜੇ ਨਿਕਲਿਆ ਜੀ ਮਹਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਭਰਾਓ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਤਰਨ ਤਰਨ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਅੱਧੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਮੁੜ ਆਇਆ ਮਿਲਿਆ ਹੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਾਣਖ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖੰਨੇ 'ਚ ਜੋ ਮੈਂ ਦੂਲੋਂ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਦੂਲੋਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਣਖ ਵਾਲੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੜਕਾਰਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਰੇ ਨੇ ਘਰ ਘਰ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਇਹ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਲਲਕਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਆਪਦੀ ਮਾਂ ਪਾਰਟੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹਨੂੰ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾ ਦਿੰਦੇ ਕੱਢ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਾਜੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚਹੇਤਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਚੈਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇਗਾ ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਚਕਾਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਮਜੀਠੀਆ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਣਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਣਾ ਆ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਹੁਕਮ ਕਰੋਗੇ
हर कुर्बानी कर ली तैयार हाँ, पर राजे बुचर राजे नूं ते ब्यास सिंह दे पोत्र वी इत्थे नहीं रहण देना। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह। हरपाल सिंह जी जल्ला मैंबर एसईबीसी दा वो ते मेरा वीर खीरनिया साहब ने कहा मैनू भी सीनियरां नूं टाइम दिओ तो मैं हुण बेनती करूंगा। बहुत ही सत्कार जो मेशन सिंह जी गरेवाल साहब जिहड़े साबका कैबिनेट मंत्री और मुकर बारे ने उन्होंने बेनती करूंगा कि वह भी आके अपने संगतों के विचार सुनने कारण। गरेवाल साहब थोड़ा दूर कर दे यार, राजू पासे हो जाओ, मैं अपनी बेनती शुरू करने तो पहला आ जिहड़े सज्जे हाथ मेरे वीर स्टेज वालियां दे सामने खड़े है उन्होंने बहुत ही हाथ जोड़ के सिनेमर बेनती उन्होंने चरणों करदा है कि बैठण की खेचल करो। जे आपां धरने का माहौल रखना है तो जब एक दूजे नूं सारे नहीं देखांगे उदू बिना गल नहीं बननी। कृपा करके बेनती मेरी मैं स्पीकर ते ता कर रहा कि रह बैठ जाओ वीरो, कोई फायदा नहीं खड़न दा मगर वाले नूं देखदा कुछ नहीं गा। काका तुसी बिठाओ यार, काहदे खड़े यूथ वाले बिठाओ, इन्हां नूं बिठाओ, सारे नूं सारा साफ दिखे। बैठो वीर इत्थे, जिन्हां ने इत्थे खड़ना वो तो बैठ जाओ सारे। जगदीप बैठण दो, जगदीप बैठण दो यार, बैठण दो सारे। बहुत ही सत्कारयोग श्रोमणी अकाली दल दे नौजवानों की दिलों की धड़कन दृढ़ता अते इरादे नाल पार्टी की सेवा करन वाले मनुख सरदार बिक्रम सिंह मजीठिया, समुची अकाली लीडरशिप, समुची लीडरशिप खन्ने की अते सामने विराजमान बहुत ही सत्कारयोग मेरे वीरो करो फतेह परवान। वाहिगुरु जी का खालसा। एनी फतेह नाल मोर्चा नहीं जितया जाना, मोर्चे च तां उत्थे 10 सिंह सीगे जिन्हां ने चीनियां नूं स्टालियां नूं भजाता सी जकारे दे सिर ते। तुसीं यार जिवें टैक्स लगदा इत्थों इत्थे गुरकीर्त ने टैक्स नहीं लैणा, फतेह तुहाडी अपनी है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। चोरां नूं भजाउणा होवे, ठग्गां दे मगर लगना होवे तां ललकारा वड्डा चाहीदा। खालसा जी अज इत्थे आउण दा मकसद की है? अज इत्थे आउण दा मकसद सब तो पहला शराब की फैक्टरी लवाई कांग्रसी लीडरां ने, पुलिस ने अखां मीच लईआं, हुण समझ नहीं आई इहनां दीआं अखां नूं किहड़ा जाला पै गिआ कि खन्ने दे एसएसपी दे दफ्तर तो 2.5 किलोमीटर दूर ते बाहो माजरे शराब की फैक्टरी लगी होवे, फैक्टरी तो 10 गज के उपर पुलिस का नाका लग्या होवे, हजारां बोतलां शराब दियां बन के उत्थों रोज विकदियां होण ते पुलिस सुती होवे, दसना तां पऊ ना। फिर रल गए ना चोर ते चौकीदार, क्यों रल गए? चौकीदार नूं बुरकी पैण लग पई, चोर दा काम चलण लग पिया। मैं खालसा जी तुहाडे राही पंजाब पुलिस नूं इक चेतावनी देना चाहुंना, इक चेतावनी कि मैं वकील हाँ भावें हुण वकालत नहीं करदा पर कानून माड़ा जिहा आउंदा है कि सरदारो कानून इह कहिंदा है कि जिथे पुलिस की तबदीश बेईमान सोच नाल होवे उह तबदीशिया भी मुलजम है। जे तुसी अज सही मुलजमां नूं हथ ना पाया तो सरदार सुखबीर सिंह दे मुख्यमंत्री बनने तो बाद परचा तुहाडे ते भी करांगे कि तुसी चोरां नाल रले क्यों सी, तुहानूं भी सलाखा मगर देवांगे। मैनूं पता नहीं लगदा कि पंजाब दी पुलिस जे इमानदारी नाल तफ्तीश करे तो मुलजम ना लभण। लै मैं ना पुलिसियां, मैं वकील हैं, मैं तफ्तीश करनी होवे पहला मैं पुछा कि यह मकान किहदा है,
फिर इन किराए ते किने लिया, फिर इतने मीटर किने लवाया, फिर इतने मशीनरी किने खरीदी है, फिर इतने बोतल कितों आई हैं, फिर इतने ENAG तो शराब बनी है वो कितों आया है, फिर इतने शराब बनी हुई विकी कितने है। वो यारो कीड़िया का पौन सी कि नहीं देखे है? 1000 पेटी रोज शराब की जेडे कारखाने च बनती हो ते पुलिस सुती रहे वो कारखाने का ना पता लगे। एक तबदीश जे पुलिस ईमानदार है सब तो पहला ये गुरकीरत कोटली की पूछताछ करे। क्यों कहना है? बिजली का कनैक्शन सवेरे 9 बजे अप्लाई होया, 9 बजे 3 बजे उत्थे जाके कनैक्शन लग गया। बिजली बोर्ड वाले भी दसन पतंदरो कि एक रहायशी कनैक्शन सी के इंडस्ट्रियल कनैक्शन सी। जे इंडस्ट्रियल कनैक्शन सी तो इन्हां दीआं सारीआं मंजूरियां लईआं होईआं सी। जवाब है नहीं, क्योंकि हाकम रले हुए सी, हाकमां दी सरपरस्ती इत्थे कम होइआ सी, इस कमाई विच्चों हाकमां दा हिस्सा सी। लै जे अज पुलिस फड़ लवे जी का मकान है कि किराए ते किनू दिता, लुधियाने का जी का मकान है, मैनू शायद दस्या ना ना ता नहीं मैं लैंदा क्योंकि मेरे तो तस्दीक नहीं होया। जिन्हें किराए ते लिया वो बंदा होर है, जिहदे ना ते मीटर लग्या वो बंदा होर है, जिन्हें सहारनपुरों मशीनरी लियांदी वह बंदा होर है, जिहड़े मुसलमान ने कारीगर ने उत्थों सहारनपुरों आके मशीनरी लाई वह होर है। एक मिस्त्री राजस्थान तो भी आया। फिर लॉकडाउन लीडर ने कह के उन्होंने पास बनवा के दिते ताकि वह अपने घर वापस गए। लो मैं एक मजीठिया साहब होर तुहाडे ध्यान च लिआउणा है, जिस दिन पुलिस ने छापा मारिया क्योंकि सारा बीन ही नाश होया, चंगे भी है विच जिहड़े छतर छाए वाले सी जद उड़के आ गए ते जिहड़े पुलिस वाले ने जाग पे छापा मारिया, 4 घंटे फैक्टरी उस वेले चलदे होए सी, 4 घंटे ते उत्थों लखां रुपए बरामद होए, 4 घंटे की कमाई, 4 घंटे की। जे मैनू कोई पुछदा तो मैं कह दिना कि 9,84,000 रुपया 4 घंटे बाद उत्थों बरामद होया फैक्टरी चो। कि पतंदरों जिहड़ी इन्ने महीनिया की चलती सी, पुलिस 10-10 दिन रिमांड लैंदी है कि जी माल बरामद करना है, कितों बरामद किया, बोतल कितों आई, बरामद किया पेटियां कितों आई, उपर लगन वाली मोहर कितों आई, मशीनरी से पैसा लाने वाला कौन सी, ओदी कमाई खाण वाला कौन सी। मैं इस गलों झिझकदा नहीं, कंसोहा ने सबूत मिल जूगा। जे पुलिस सुस्त है तो साड़ी तब्दीश लोगों विचों पहला चलती है। मैं शरणजीत सिंह जी ढिल्लों, मनप्रीत याली ते रणजीत सिंह ढिल्लों 20 दिन होए से IG सरदार नौ निहाल सिंह नूं मिल के आए, उत्थे मौजूदा SSP खन्ना भी बैठा सी। मैं क्या सरदार नौ निहाल सिंह जी, तुसी IG हो, तुसी SSP विजिलेंस भी रहे हो, तुसी तां नोटां ते पाउडर ला के अगले नूं 2 मिंट च फड़दे सी कि तू पैसे दिते आ, तुहातों फैक्टरी वाला नहीं फड़ होया, तुसी फड़िया कौन है? काला कद्दों वाला जिहड़ा करिंदा है, गुरकीरत दा करिंदा, क्योंकि मैं 5 साल सेवा की है पैड़ हल्के की, मैनू पता उहदी औकात की है। फैक्टरी पैड़ क्यों ना लग गई, उन्होंने पता सी कि लखे दियां लत्तां इन्ना भार नहीं चलदियां कि फैक्टरी नूं बचा लूँ, फैक्टरी खन्ने आके लवा ली कि गुरकीरत सानू बचा लूँ। जे पुलिस ईमानदार है, पुलिस नूं तब्दीश शामिल करना चाहिए। मजीठिया साहब, मैं इत्थे तुहाडे हाजरी च मीडिया के सामने मंग करदा कि जे पुलिस साफ है, पुलिस मुलजमान नूं बचा नहीं रही, तो पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारा वेरवा देवे कि इन्हां दी हुण तक की तफ्तीश की है। मैं ढिल्लों साहब जब असी चारे मिले, असी SSP साहब नूं 5 सवाल करके देके आए सी कि SSP साहब अकाली दल नूं तुहानूं इह 5 गल्लां दा जवाब देना पऊगा कि जिन्हें मकान किराए ते दिता वो बंदे ने कदे आके देखे नहीं कि इत्थे फैक्टरी की दी है,
कानून ये कहता पुलिस वाले खड़े ने कि जे मेरी कोई कार मंग के लै जाए ना तो मुकरों वे भुक्की जा डोडे जा फीम फड़िया जाए तो कार का मालिक भी मुलजम है दफा 28 च कि तुसी वो मकान वाले नूं फड़िया कि तेरे इत्थे शराब बनती पई है जिदे ना किराया नामा वो मेरा ख्याल राजवीर शायद कहिंदे आ जे मैं ना गलत ना होवां मैं ना तां नहीं लैंदा क्योंकि मैनूं भुलेखा लिख राजवीर ही है राजवीर राजवीर नूं फड़िया राजवीर कौन है करम सिंह का मुंडे राजे का गुरकीरत का करिंदा है जिदे नाते कनैक्शन है जिदे नाते मशीनरी के बिल ने मैं हैरान हाँ बोतलां भर भर इतों विकदियां सी एक बोतल मगर 300-400 रुपया रोज वखदा सी पैल विच रोज रौला पैंदा सी इन्हां दा कांग्रसी एमएलए अमरीक सिंह ढिल्लों रौला पाउंदा सी कि लखे तू मेरे ठेके फेल करते पैल च शराब तेरी विकी जांदी है मेरी लैंदा कोई नहीं गा सरकार सुती पई सी सरकार क्यों बकवा रही सी पैल खन्ना समराला लुधियाणा लुधियाणा साउथ ते आतमनगर ते रैकोट ये सत्त हलकों च इतों शराब जाके विकती सी क्यों ना फड़िया जी तुसी हैरान रहो यार शराब लोग वध पी रहे ने पर शराब विक घट रही है ठेकिया तो कितों आ रही है देखो तो सही क्यों नहीं एक दिन टीवी ते डिबेट होने लगा ते मैं टीवी ते गुरकीरत भी सी अपने उत्ते बैठा मैं क्या भी यदि केस की जांच सीबीआई तो कराई जाए क्योंकि पंजाब पुलिस दियां लत्तां नहीं भार चल दियां कि वह एमएलए की तफ्तीश कर लैन क्योंकि SHO इंस्पैक्टर लवाए उन्होंने हुए ने कितों कर लेंगे जांच ते गुरकीरत कहता है क्यों सीबीआई बाली कर लू मैं क्या तू ना काका बोल तुसी गवाह मकराउण भुल गिजे हुए हो तेरे दादे वेले तू फड़िया गया सी ना केतिया नूं छेड़न लई ते गवाह मुकरे ही सी ना उही हुण मकराउंगे जे जांच सीबीआई कोल होऊ ते जद डांग चलू चीका निकल गई तो तुसी फसोंगे तुसी कटहरे छोंगे कद केती वाले कद तू बरी होया नहीं बरी होया वो कुड़ी जिदे नाल तुसी जबर जना गलतियां कीतियां वो फरास भज गई मुड़ के उन्हें गवाही आन नहीं देन दिता तो तुसी बरी हो गए जे मुदई बयान ना देवे तो जज बरी करूँ तो तुसी शेर बन के कि असी साध है मैं क्या तुसी साध नहीं दुनिया जानती है कि जनानियां नूं छेड़न वालियां नूं भी रेस्ट हाउसां च कदे रखिया है तेरे दादे ने तैनूं सियोंक दे रेस्ट हाउस च जेल च कन्वर्ट करके रखिया सी ये किहड़ा कानून है धरती दा ते तू समझदा शराब वाले मुलजम तेरे इलाके च फड़े जाणगे नहीं फड़े जाणगे मैं इक्को गल कहिंदा कि पंजाब पुलिस तों लोक इस गल दी उम्मीद रखदे है कि उह दसण कि इह फैक्टरी किन्ना चल चली इहदी कमाई किन्नी होई वो पैसे किहदे किहदे कोल गए साडे कोल सबूत हैगे ने पैसे राजनीतिक लोगों कोल भी गए पैसे राजनीतिक लोगों कोल भी गए कांग्रेसियों कोल पैसे अफसरों कोल भी गए जे समा मैं तुहानूं एक होर गल दसदा मैं कानून जाणदा करके हुण फौजदारी मुकदमे च म्याद करती है कानून ने कि जेडे जुर्म च 3 साल की सज़ा है उहदे चों मुकदमा 3 साल तो बाद नहीं किया जा सकता पर जेडे मुकदमे विच 3 साल तो वध की सज़ा है वह जदों मर्जी खोलिया जा सकता है तो मुकदमे बंद होए हुए भी दोबारा चलाए जा सकते ने मैं अज इत्थे खन्ने की इस धरती से गल कह के जाण लगा कि जे पंजाब पुलिस ने दोषियों नूं बचाउण दी कोशिश कीती श्रोमणी अकाली दल दी सरकार बणदिआं सार सरदार सुखबीर सिंह बादल दे मुख्यमंत्री बणदिआं सार इह केस नवें सिरे खोल के मुलजम कटहरे च खड़े किए जाणगे इसे पुल दे थले खड़े किए जाणगे तुहाडे सामने खड़े किए जाणगे उह चेहरे नंगे किए जाणगे हुण मैं दूसरी गल होर करनी चाहुंदा एक इन्हां ने कम होर फरिया ज़्यादा सड़क ते चढ़दे ने उपर वाली ते
वो तो टोल टैक्स लेंदे आ, चलो सड़क की रिपेयर भी करते, फुल बूटे भी लाते, माड़िया मोटिया बत्तियां भी मचाते हैं, पर खन्ने विच जिहड़ा काम करवाउणा होवे उहदे भी टोल टैक्स लगता है, भावें वह फूड सप्लाई लगता है, भावें वह फूड सप्लाई होवे कित्थे दा होवे, कहिंदे इह एमएलए दा टैक्स है, कहिंदे जे सीधा करवाउणा तां 2000 घट लगू, जे वध करवाउणा तां 5000 लगू, क्योंकि एमएलए साहब दा टैक्स है जिन्हां ने सानूं इत्थे लाया होया है। ये हिसाब देने पैणगे, ये लुकी नहीं रहन देनी, ये बुक्कड़ च लड्डू भन्नण नहीं देना। मैं एक गल होर करके अपनी बेनती बहुत ही लंबी नहीं करनी, मैं आखिर विच एक भी गल कहनी चाहुंना, एसएसपी खन्ना नूं बेनती भी करना ही चाहुंना ते चेतावनी भी देनी चाहुंना कि खन्ने पुलिस विच जिहड़े अकालियां ते झूठे परचियां दा काम फड़िया होया वह काम बहुत ही देर चलण नहीं देना। चुन चुन के अकाली जिथे मदई है, जब शिकायत लिखा गया उन्होंने मुलजम बनाता, मुलजम मदई बनाता, वो यारो रब नू जान देनी है, पाप करद्या कुछ डरो, पाप कमाद्या कुछ डरो, सच बोलण की कोशिश करो। किसे पुलिस मुलाजम की सरकार तनखाह घटा नहीं सकती, जे एस एच ओ नहीं लग्या तां की पहाड़ डिगदा मेरी तनखाह घट जू, क्यों आप लेलड़ियां कढ़ते फिरते हैं, क्यों आप उन्हां तों एस एच ओ लग के नजायज करते फिरते हैं, क्यों आप मुलजमान की मदद करते फिरते हैं, क्यों आप मुदईयां नूं तंग करते फिरते हैं। मैं आखिर विच एक बेनती जरूर करूँगा कि श्रोमणी अकाली दल सरदार सुखबीर सिंह बादल की अगवाई विच ये फैसला करी बैठा है कि ये लिस्टां बन रही ने जिथे ज्यादतियां हो रही ने, ये लेखे जोखे होणगे, ये हिसाब लेखे जोखियां तो बाद में नहीं होना। मैं आखिर विच प्रेस राही फिर एक बारी एसएसपी खन्ना ते आईजी लुधियाणा नूं बेनती करदा कि जो हुण तक शराब की फैक्टरी विच तब्दीश हुई है तुहाडी, साडियां पंजां गल्लां दा उहदे विच उत्तर जरूर दिओ, सानूं पता लगे कि तब्दीश चल की रही है, सानूं हक है इस गल जाणन दा, क्योंकि ये ओफेंस ये जुर्म किसी व्यक्ति विशेष के उल्ट नहीं है, सोसायटी के उल्ट है, ये लोगों के उल्ट है, ये लोगों को हक है इस गल का जानन दा। तो मैं हुण तुहानूं बहुता ना कुछ कहिंदा होया इको बेनती करूँगा कि ये करोने की मार करके कोशिश की सी कि बड़ा संकेतक धरने रखे जाण, 50-100 बंदा ही सिर्फ लाया जाए, पर लोगों का सबर टुटिया पिया इन्हां दे जबर ते जुलम के खिलाफ, तुहाडा ये बहुत वड्डा इकट्ठ इतिहासक इकट्ठ होगा। तो मैं तुहानूं इक्को बेनती करके समाप्त करनी चाहुंना, दुनिया मंदी जोरां नूं इत्थे थां नहीं कमजोरां नूं, जे तां आपां रीरी करके दिन कढ़णे आ फिर अपनी बांह किसे ने नहीं फड़नी, ना आपां चोर ना चोर दे पाई, असीं क्यों डरीए किसे तों, डरन गुनाहगार, असी हक सच की लड़ाई लड़ते हैं। दुनिया ये लड़ाई च इतिहासक लड़ाई तुहाडी इज्जत करूगी, तुहाडा माण करूगी, तुहाडा सत्कार करूगी। तो आखिर विच मैं हुण दो तीन नारे लवाउणे हैं, नारा की है, पहला मैं कहूँगा देख देख तुसी कहना फतेह, जिहड़ा बंदा जवाब ना दिता इहदा मतलब माड़ी मोटी गुरकीर्तन नाल जारी रखदा है, सीधी गल है, ते जेड़ा पंथ ते ग्रंथ दा ओ बाहां खड़ियां अगार के संग पाड़ के नाले पुलिस वालियां नूं नाले कांग्रसियां नूं दस दू कि अज तुहाडी मकान देण आया, तुहाडे उल्ट दरवाजे खोलण आया, देख देख फतेह, देख देख फतेह। हुण मैं कहूंगा पंथ की तुसी कहना जीत, पंथ की जीत, पंथ की जीत। हुण मैं कहूंगा झूल ते निशान रहे तुसी कहना पंथ महाराज के, बहुत जरूरी है काका तुहानूं मैं बहुत बेनती कर ली है, चाहता स्टेज वालियां नूं थल्ले बिठा दो, इन्हां दे अगे ना खड़ो, बहुत औखा हुंदा जिहनूं सामने कुछ दिखे ना, तुसी बैठ जाओ, तरस करो साडे ते, झूल ते निशान रहे। पंथ का ना भुल गए, थोड़ा जा नरम बोलते हो, अकाली आप थोड़े जे ढिले पै गए, अगे गल ही चलता ही ग्रंथ ते पंथ तो सी, हुण पंथ वेले तुसी थोड़े जे ढिले बैठ गए। झूल ते निशान रहे राज के,
ਲਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੁਲਾਉਣਾ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਲਓ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮਜੀਠੀਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਹੁਣ ਜਰਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਹੁਣ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਹੀ ਹੁਕਮ ਸੀ ਵਿਕਰਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਕਲ ਓਨੀ ਦੇਰ ਗੱਲ ਵਧਾਈ ਜਾਣਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਮੁਕਾਤੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੂੰ ਇਹ ਨਾ ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਿਸ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਜ ਮਕਾਨ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਦੀ ਮਕਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰੋ ਲਓ ਜੀ ਵਿਕਰਮ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਜਵਾਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਮੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਤੋਂ 7 ਵਜੇ ਦੀ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਇੰਨੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੁੜੀ 'ਤੇ ਤਰਸ ਕਰਕੇ ਹੈ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਲਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੁਲਾਉਣ ਲੱਗਾ ਜਕਾਰਾ ਤੇ ਜਕਾਰੇ 'ਚ ਨਾ ਛੱਡਣਾ ਢਿੱਲ ਬੋਲੇ ਸੋਨੀਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਕੀਰਤ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਕਹਿ ਦਿਓ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕੀੜੇ ਮਕੌੜੇ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਮਾਰੇ ਮੈਂ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਝਟਕਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਛੋਟਾ ਨੂੰ ਬਾਲੇ ਐਡੀ ਉਹਦੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬਕਾ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਦੋ ਬੁਲਾਰੇ 3 ਬਾਕੀ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਚੁੱਪ ਦਾ ਦਾਨ ਬਖਸ਼ੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਮੈਂ ਬਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਜੀਠੀਆ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ ਮਜੀਠੀਆ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬਕਾ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹਲਕੇ ਖੰਨੇ ਦੇ ਔਰ ਇਸ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸੱਜਣ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਰਕਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅੱਜ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਤ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਸ ਬੜੇ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਅਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ 'ਚ 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਝੰਡਾ ਵੀ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ
झंडे का सत्कार भी करते हैं ते जेड़ी वडमुल्लियां कुरबानियां शहीद भगत सिंह जी, शहीद आजम शहीद भगत सिंह जी, राजगुरु सुखदेव जी, शहीद उत्तम सिंह जी, मैं किदा किदा ना लवा, जे सोच करके वह कुरबान हो गए, जिथे असी उन्होंने नतमस्तक भी होने नाले सवाल भी करते एक दूजे नू कि असी उन्होंने दसे हुए रस्ते ते पहरा दे पा रहे हैं कि नहीं दे पा रहे। मेरे वीरो शहीद आजम शहीद भगत सिंह जी दिया वो बोल वो शब्द मैं कदे भुल नहीं सकता क्योंकि बड़ी छोटी उम्र सी जदों एड्डी वड्डी कुरबानी दे गए और उन्होंने जब अंग्रेजा ने पूछा कि कोई सुनेहा अपने माता जी वास्ते परिवार वास्ते बुजुर्गों वास्ते तो उन्होंने इको कहा कि मेरा एक सुनेहा मेरे देशवासियों वास्ते जरूर दो और सुनेहा की सी वो अपने लफ्जा नाल मखारवन तो एक गल कहते हैं कि हम अपनी ये जान फिदा कर चले हाँ, शरीरों को रूह से जुदा कर चले हाँ, कोई हरगिज फिक्र न करना हमारा, हम अपना ये फर्ज अदा कर चले हैं। मेरे वीरो अज भी फर्ज की अदायगी वजो जो अपनी जिम्मेवारी बनती है पंजाब की धरती प्रति, कैप्टन नू कल्ले नू तां करोना का फिक्र नहीं, जब कप्तान कल्ला करोना कप्तान का तो नहीं पता लेंदी, करोना का पता नहीं किनू चिंबड़ जाए कदों चिंबड़ जाए, गुरु कृपा करे कि किसी नू यह नाम मुराद बीमारी का सामना ना करना पवे। मगर कप्तान साहब तुसी तो फार्म हाउस से बैठे हो जंगल च, 5000 बार पुलिस का मुलाजम लाया कि करोना नेड़े ना आ जाए, कितने पंजाब के लोगों का भी दर्द समझ लो, कल झंडा तुसी भी लड़ाउणा मगर झंडा लड़ाउण वेले किसे किसान का किसे नौजवान का किसे दलित भरा का किसे बेरोजगार का किसे अंगहीन का किसे विधवा भैन का भी दर्द इतने महसूस करियो, नहीं तो फिर कल की कार्रवाई किथे थोड़ी अधूरी रह जाऊगी। मेरे वीरो अज मैं सब तो पहला जिस गल की बड़े दुख नाल गल सांझी करन लग्या, मेरे तो पहला बोलदे बुलारे बोल के गए हैं, मगर वेखो एक पासे कप्तान साहब का भाषण तुसी सुनिया, एक रेफरेंडम 2020 वाला पन्नू ओदे बारे कहते हैं पन्नू जेनू मैं बोधी तो फड़ के पुठा कर दू सीधा कर दू लम्मा चौड़ा भाषण देंगे ए ते इन्हां दा डीजीपी। मैं पूछना चाहना अज मोगे की होया, कल आजादी का दिवस कल 15 अगस्त एडा वड्डा हादसा जेड़ा वापरिया उत्थे किथे जिथे डीसी बैंदा जिथे एसएसपी बैंदा जिथे सारे अफसर बैंदे हैं मिनी सैक्रटेरिएट, देश का झंडा जिदे वास्ते शहीद आजम ने भगत सिंह जी ने कुरबानी दिती शहीद उधम सिंह जी ने कुरबानी दिती ओ झंडे नू तो लाता ते दूजा झंडा चढ़ा गए ते एसएसपी केड़ा लग्या सी उत्थे जेड़ा मैंबर पार्लीमेंट है तरन तारण तो डिंपा कांग्रेस का उहदा भरा हरबनबीर उत्थे एसएसपी लग्या। हुण होना की है उहनू प्रैस वाले वीर पुछदे सी, मैं जदों मुड़ मुड़ फोन लाउंदा सी ना इत्थे कन्न ते किसे होर नाल नहीं मैं गल करदा सी, उहदी गल सुणदा सी की कहिंदा एसएसपी कहिंदा अग्गे कहिंदा इह तां बड़ी ममूली गल होई, एडा वड्डा मसला नहीं, झंडा साडे देश दा जिहदे वास्ते वडमुल्लियां कुरबानियां होईयां झंडे नूं ला के सिर दे नाल झंडा लै जाणा
झंडा लीरो लीर कर देना एसएसपी दे बयान होने कि यह मामूली गल साध संगत जी। और अग्यों की कहिंदा कहिंदा जेड़ा उत्थे सिपाही लग्या सी जां जेड़े छोटे अफसर उत्थे लगे सी उन्हां ते असी कार्रवाई कर देंगे सस्पेंड कर देंगे। वो इन्हां ते बेचारियां ते तां कार्रवाई करनी सब तो सौखी है। सब तो पहला तां झटका दिओ कॉन्स्टेबल, फिर झटका दिओ एसएचओ, फिर झटका दिओ डिप्टी, फिर झटका दिओ एसपी। मगर जेड़ा जिले का कप्तान है जेड़ा कांग्रेसी मैंबर पार्लीमेंट का भरा है उत्ते फीता खोर ला के वड्डे जिले च ला दिओ। इन्हां दे कम फड़े हुए आ इत्थों आ। मैं तो इन बेचारे नूं बड़ा शरीफ समझदा सीगा, है तो बेचारा वेखण नूं तां शरीफ ही जापदा है। मैं आखा हरप्रीत एस पी उही एस एस पी का नाम हरप्रीत सौ ही है ना, मगर पता नहीं वो शराफत यह जी करनी की है जो कार्रवाई जो लोड़ पवे उदों तो थोड़े तो कम ना हो। इत्थे मोटरसाइकिल लंघे ना हुणे जिहदे नंबर ना लग्या होवे ते पंज पुलिस वाले उहनूं चिंबड़ पैणगे ते उहदा चलान कट्टणा शुरू कर देंगे। एड्डी वड्डी फैक्टरी चलदी सी ते उह ना दिखी मेरे वीरो दिसदी सी, मगर कुर्सी की मजबूरी कुर्सी की लालसा कि तुसी आप दे फर्ज की अदायगी नहीं कर सके। आ इत्थों एक एस एस पी आ, मैं चलो वो गल बात च करदा। आ मेरा वीर मैं हुणे इत्थे वेख्या जसपाल सौ आ हुणे आया सी इत्थे, किधर मेरा वीर आ जेहदा इधर आ भाऊ दा मैं नहीं कदे जिंदगी च इहनू मिलिया। और थोनू सारा ही पता है इस मेरे वीर नाल एक थानेदार ने इहदे नाल इहदे मुंडे नाल एक इन्हां दे नाल जिहड़ा कम करदा सी कामा मेहनती दिहाड़ी करन वाला एससी भाईचारे दा साडा वीर उहदे नाल आही थाणा सी मैनूं लगदा आह थाने च। इत्थे एस एच ओ बलजिंदर सिंह बहिंदा सी, बलजिंदर ही है ना उहदा नाम, कित्थे आउणा थानेदार जिहड़ा बढ़िया डींगा मारदा सी गुरकीरत सिंह कोटली दे नाम दीआं बेअंत सिंह दे नौ दीआं गल्लां करदा सी कि जे बेअंतो दा टब्बर मेरे नाल है मैनू कोई हत्थ नहीं ला सकदा। हले तो इंस्पैक्टर वाले तारे लगे, हुण डीएसपी वाले तारे भी लगणगे। दस किधर गए तेरे तारे जी, किधर है उह बलजिंदर सौ? मैं हरप्रीत सौ एस एस पी नूं फोन किया, मैं कहा किसे पंजाब की धरती ते जिहदी शान पग है जिहदी शान भाईचारक सांझ है उत्थे इस तरीके नाल किसे दलित भरा नूं जां किसे गुरसिख की पग नूं जां किसे प्यो पुत दे रिश्ते नूं जलील हो कीता गया होवे, वीडियो बनी होवे, कोई प्रूफ की लोड़ ना होवे ते एस एस पी साहब जे इस वर्दी की संग करदे हो ते उस एस एच ओ नूं परचा दे के आ थाने हवालात च दे दिओ ते लोग थोड़ी सिफत करनगे। मैनू कहिंदा मैं कार्रवाई करूं, मगर वो भाऊ तो कार्रवाई नहीं होई, कमजोर लत्तां सन। इतिहास है जे अफसरां नूं जज करूगी इह सदा एस एस पी नहीं रहने और इन्हां नूं जवाब देना पैना। असी इस वीर दा केस हाई दस दू जज साहिबा ऑनरेबल हाई कोर्ट दे जज साहिबा ने जद इन्हां दी वीडियो वेखी एस एस पी साहब नूं शर्म ना आई। डीजीपी दिनकर गुप्ते नूं मैं आप चिट्ठी दे के आया कि साडे गुरसिख वीर दी उहदे ककारा दी बेअदबी होई है, मगर दिनकर गुप्ते नूं शर्म ना आई। और आ जज साहब का ऑर्डर मैं लैके आया, आ जज साहब ने ऑनरेबल हाई कोर्ट दे ऑनरेबल जज साहब निर्मलजीत कौर जी ये कहिंदे जद मेरे अगे फैक्ट्स रखे गए, ऑर्डर अंग्रेजी च है मैं पंजाबी च थोनू दस दिया, कहिंदे जद मैं वीडियो वेखी मेरा सिर शर्म नाल झुक गया। जे जज साहिबां नूं वीडियो वेख के शर्म आ गई
ते गुरकीरत कोटली नू ना आई, हरप्रीत सा एसएसपी नू ना आई, डीजीपी दिनकर गुप्ते नू ना आई, मगर मैनू इस गल दी तसल्ली है कि हले भी साडियां कोटा च इंसाफ नौ दी चीज चलदी है। अखीर च वह बलजिंदर ते परचा दर्ज होया, जमानत लई भजिया, लोअर कोर्ट ने जमानत रद्द की, हाई कोर्ट नू भजिया, उत्थे जमानत रद्द हो गई। तो फड़न नू किन्ना चिर लगता? बड़ा चिर तो ना लगता, जे पुलिस ने थोड़े मेरे अर्गे नू फड़ना होवे ते मिंट जे चल भी गड्डी च सट लई दे मार दू। हुण बलजिंदर साहू नहीं लभदा क्योंकि थोड़ी नीयत माड़ी है, मगर बलजिंदर साहू बचना नहीं। जे किसी गुरसिख ने ककारा की बेअदबी करू तो बचदा नहीं, जाना अंदर पैना, हिसाब देना पैना। और मेरा वीर वो दिन दूर नहीं, तुसी चंगे बंदे भी इत्थे पुलिस वाले खड़े हो, रब नू जान देनी है, इंसाफ करो, सच दा साथ दिओ। आ कुर्सी ते लथ जाओगे ते दूजी ते लग जाओगे। पंजाब च अफसरां दी घाट है, मगर रात नू चैन की नींद जरूर सौंगे। हुण मैं बलजिंदर सौं ही इत्थे सी जदों शराब की फैक्टरी चलती सी, आ सारी गल बड़ी विस्तार नाल दस गए। बच्चे बच्चे नू पता गुरकीरत कोटली तां इक सड़क ते पच नहीं लगन दिंदा जद तक उहदा हिस्सा ना दे दिओ, ते शराब की फैक्टरी एवें चली जांदी सी, पता नहीं लगती सी तुहानू, नीयत नहीं सी, रले सी तुसी, बेईमान सोच हो गई सी। और यही कारण बनिया कि अज 200 तो वध गरीब लोग, कैप्टन नूं तां करोना दा इन्ना फिक्र है, वह तो निकलता नहीं आपदे जंगल चों। ते मेरे वीरो जिहड़े दिहाड़ी करदे, जिहड़ा रिक्शा चलाउंदा, जां जिहड़े 200 मर गए 100 तरन तरन कल्ले च, ते उहनां नूं परिवारां दे उहनां दे जी जंत नहीं, उहनां नूं करोना दा कोई फिक्र नहीं। मगर कानून कैप्टन अमरिंदर सिंह ते कांग्रेस वास्ते वखरा, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वास्ते वखरा, ते पंजाबीओ थोड़े वास्ते वखरा। मेरे वीरो आ इत्थे एसएसपी घोर लग्या सी, हुण साडे जिले च भेजता अमृतसर, उहदा नाम की है द्रुव धैया। ओह एक तो डाकू मंगल सौ का नाम सुनिया ना, अज एसएसपी दे हक च अखबारां आईयां, अज दी ट्रिब्यून अखबार है किसे कोल, ऐडा वड्डा लेख, एक पूरे सफे का लेख कैप्टन अमरिंदर सौ ने द्रुव धैये दे हक च लिखता। किथे एडा ही दर्द, वो गरीब लई किसे लई कर लवे ना कप्ताना, ते लोग आशा चकर उठन कि साडा बनाया मुख्यमंत्री। मैनू हैरानगी होई, मैं कदे ये मिलिया नहीं आ महारथी जी नूं, द्रुव धैये नूं, मगर मैं एक गल दसदा, धैया जी बलजिंदर सौ मगर मैं पिया सी, उस रब दा ओट आसरा लैके मगर पिया सा। ते बलजिंदर सौ ना हुण धरती दे उत्ते नहीं, थले थले भजदा, कहिंदे सद्दाम हुसैन वांगू थले ही रहिंदा, जे उत्ते आउंदा ते उहनूं डर लगदा कि मैनूं कदे फड़ ना लवे कोई। हुण धैये नाल भी यही है, वेखो मैनूं हैरानगी होई, धैया इत्थे एसएसपी सी, आ मैं उहदी करतूत भी दस दिया बाल साहब दो मिनट, क्योंकि उहने भी बड़े चंद चाड़े। इत्थे दराहे नाका लग्या और उहदी बदली किसे होर ने नहीं, आ प्रैस वाले वीर जाणदे होणे, इलैक्शन कमीशन ने कीती, इंडिपेंडेंट अदारे ने कीती, कोई सियासी पार्टी का उहदी बदली नाल लेना देना कोई नहीं। कहिंदा मैं दराहे 9,66,00,000 रुपया हवाले का फड़ लिया, प्रैस कॉन्फ्रेंस भी हो गई सी, जेडे जेडे प्रैस वाले वीर गए सी, माड़ा जिहा हत्थ खड़ा कर दिओ, बोलदा सी ना उत्थे। ते अखीर च उस गल का रौला पै गया और उस गल की इनकुआइरी हुई और जज साहब ने मोहाली च मोनिका गोयल जी ऑनरेबल जज साहब उन्हां दी कचहरी च पुलिस एफीडेविट दे के आई है, इसे दिनकर गुप्ता दी, इसे कप्तान दी, जिन्हों द्रुव धैये च कोई नुक्स नहीं दिसदा उहदे खिलाफ एफीडेविट की दे के आई कि जेड़े बंदे ने फड़े सी
वह दराहे के नाके तो नहीं फड़े से उन्होंने गैर कानूनी तरीके जो हालात पंजाब के माड़े होंगे सी बंदा कितों फड़दे सी वारदात कितने शो करते ते चाड़ किसी नूं दिंदे सी उहनूं जलंधरों फड़ के लियाए और जदों जलंधरों फड़िया बैंक वालिआं ने साउथ इंडिया बैंक ने चिट्ठी देती कि असी बैंक वाले उत्थे बैठे सां ये पैसे गिणदे सी इहदे कारोबार दे क्योंकि इलैक्शन कमीशन का कोर्ट लग्या सी 50,000 तो वध कोई लै के नहीं जांदा सी इहने बैंक वाले पहला सूचित करके घरे सद्दे सी मगर प्राइवेट कपड़िया च गए उहदे सिर ते 47 रखी ते मेरे वीरो जे साफ सी ते सिद्धे रस्ते तो जे जलंधरों किसी ने खन्ने आना होवे ते रस्ता केड़ा सीधा रस्ता फगवाड़े फगवाड़े लुधियाना दराहे ते खन्ना मगर इहनू कित्थों लै के आए फगवा जलंधरों लै के गए फिलौर फिलौर तो पाई गड्डी माची आड़े नू माची आड़े तो पाई समराले नू समराले तो लिया के इत्थे CIA च रखता ते पैसा किन्ना लिया सी 15,66,00,000 ते बकाया किन्ना 9,66,00,000 डाकू मंगल सोने आप दी सारी जिंदगी च 6 करोड़ दी डकैती नहीं मारी होनी ए दिन दिहाड़ी दो तरिया मार गया और मेरे वीरो ओदे खिलाफ जेडे दो दे नाल सी ना आ 21 तरीक नू SSP खन्ना चिट्ठी लिखदा है भाऊ नंबर दसा चिट्ठी दा कि मेरी गल ते तसल्ली है 1694 नंबर चिट्ठी लिखदा किनू है आहे दिनकर गोपते नू कि मैनू SI जोगिंदर सौ ते SI राजप्रीत सौ मेरे नाल ला दिओ ठीक गल कर दे ना आए सी ना कदे समझते हैं सारे पुलिस वाले इन्हों सारी मेरी गल हौली हौली समझ आउंदी 27 तरीक नू आ गए आर्डर हो गए 29 नू रेड करता ते रेड उत्थे कीता दिखा दराए दा दिता 6 करोड़ मारिया बोझे ते अखीर च रिजल्ट की निकलिया ASI बेचारे अंदर देते ते जेड़ा 120 च अंदर देना सी ए डाकू मंगल सौ डाकू तैया उहनू चक के SSP तरन तरन लाता ते तरन तरन जाके किहड़ा चंद चाड़िया हुण उत्थे एक DSP सस्पेंड करता एक SHO करता ठीक है जे SHO DSP की गलती है सस्पेंड कर दिओ ते जेड़ा जिले का मुखी है जेड़ा कप्तान है जिहदे हथ च गड्डी का स्टेयरिंग है उहदी कोई गलती नहीं 100 बंदा मर गया उहनू चक के अगले वड्डे जिले ते SSP दिहाती ते लाता ते एफीडेविट मेरा नहीं एक IG है सिन्हा जी है ना जिहड़ा हुण जेल दे ADGP लगे है उन्होंने कोर्ट च IG ने दिता जाके एफीडेविट कि जेड़े बंदे फड़े उहदी वीडियो दी एविडेंस फोन दी एविडेंस फोटो दी एविडेंस कि ये बंदे दराहे नाके चो नहीं ये जलंधर तो फड़े सी दसो मैं जे उहदी गल करती कि कप्तान साहब इन्हें थोनू केड़ी सेवा की है थोनू केड़ी धूफ यह जी विखाई है कि थोनू होर कोई चंगा SSP दिसदा नहीं डिप्टी तो रगड़ते थानेदार रगड़ते ASI रगड़ते मगर आ डकैत नू चक के अमृतसर जिले श्री अमृतसर साहब की धरती से लाता क्यों हले जिहड़ा चंद चाड़िया इन्हें तरन तारण च कोई कसर रह गई आ सुन लो अज कप्तान साहब कहिंदे कि मैनू कोई प्रूफ दवे लियो मैं अखबार वाले थोनू प्रूफ दे के चलिया आ द्रुप धइए का नंबर है मैं नंबर भी पढ़ दिना भावें हुण तां ना चुके मेरे फो मेरे बोलण तो बाद पहला आही नंबर चुकदा हुंदा सी 97179977917789 नंबर आही है ना पुराना थोनू तो पता ही होना तो जो बाला चिर रहे मिलायो माड़ा जिहा हुणे हुण भावें ना चुके इहनू 14 जून ते 16 जून नूं वट्सएप पाईआं सी कि सुखपाल भुल्लर जिवें इत्थे गुरकीरत कोटली कढ़दा है ना आ राजदीप नूं कदे नाल लै गिआ माड़े बंदे नूं तां कनैक्शन नहीं मिलदा उहदा तां कट जांदे नाल दी नाल तेरा बिल बहुत आ गिआ उहदा बिल नहीं आउंदा जिहड़ा इहनां दी जेब च कुछ पा देवे कांग्रसीआं दे
या जिहड़ा सोनिया गांधी दे आ मैके की फोटो वेखी सी, चलो किसी की सुख मंगनी चंगी गल, एक आई सी ए की फोटो आ कोटली साहब की हवन करा रहे सी, ते नाल एक दूजा बिचो करी जाए, सोनिया गांधी की उम्र लंबी होवे चंगी गल है, तुसी करो, किसी ने अखंड पाठ साहब रखा, किसी ने हवन करा, कोई चंगी गल है, मगर हुण समझ आउंदी है तू लंबी उम्र की मंग क्यों करदा सी उहदी, आ तेरे पुठे सीधे कम्मां नूं आ पुछदी नहीं ना, तेरे करदा सी नहीं तो कादे लई करा तू, तेन ही तो इन्हां नूं कोई चंगा लगता छेती कित। आ वट्सएप भेजिया 14 जून नूं ते 16 जून नूं कि सुखपाल भुल्लर दा पिंड है, ब्लाक समिति दा मैंबर है, सुख महमूदपुरा, वो शराब करदा, पता नहीं तुसीं वीडियो वेखी नहीं है कि वो इतना टूटी खोल दे ते अग्गों पानी नहीं आउंदा, शराब ही निकली आउंदी है, वो साडे तरन तारण जिले का भुल्लर का पिंड है, उतों है, ओदी खबर भेजी एस एस पी ने, कख नहीं किया, को सुना दे हुण थानेदार की भी सुन लियो, ये भी सुनी होनी, मैं माड़ी जी सुना, फिर मैं पुछदा कप्तान नू कि जब तू यह जे एस एस पी लाउना तो फिर तेनू आजादी दे वास्ते कुरबानी देने वाले शहीद आजम शहीद भगत सिंह जी, उधम सिंह जी, ये नहीं चेते आते, हम सुनियो आ माड़ा जहा सुनता ए नहीं, आ चलाई यार माड़ा जा। चलो थानू भेज देंगे, एम एल ए ना कांग्रेस का पट्टी वाला एस एच ओ नू फोन करदा, एस एच ओ बेचारा हले भर्ती हो गया सी, ओनू फोन करके कहिंदा ओ तू मैनू सत श्रीकाल बुलाउण नहीं आया, अग्गों कहिंदा सत श्रीकाल जी, दसो उन्हें बुलाती तेनू बुलाउण कादे लई आवे, ये कैड़ी तरीका होंदा जिहड़ा तेनू हत्थों बुलाई जांदा, फोन ते बुलाई जांदा, ये तो नवा तरीका सुन लिया, मैनू कहिंदा बुलाउण नहीं आया, तेनू पता नहीं कहिंदा एम एल ए की शह हुंदी है, जे इस एम एल ए नू दसना पै जे ओ की शह है, ओ टट्टू दा एम एल ए, किसे कम दा एम एल ए, मारी जांदा उहनू, अगे दस रहा थानेदार नू, कहिंदा एम एल ए आ मैं बुद्धू नहीं हाँ, जिहनू यह दसना पै जाए मैं बुद्धू नहीं, ओ तो वड्डा बुद्धू किहड़ा मैनू यह दसो, ते ए ध्रुव धैया डाकू, ए उस नौजवान थानेदार नाल नहीं खलोता, ए एम एल ए नाल खलो गया, इहे जे टाउटा नाल जिन्हां ने पहला मुंडे मराए, और उदों इंदिरा गांधी नू गाला करदे सी, अज इंदिरा गांधी दे चरणा च बह के इंदिरा गांधी नू आपदी मां दसण वाले, अज उहना टाउटा दा साथ दिता गया, उस वर्दी वाले नौजवान वीर का हक सच करन वाली गल दी तबादला करता, फिर होना की सी, फिर सौ ही मरने सी, और कल आ बादल साहब धरना दे के आए है, मैं तो हैरान हो गया, मैनू तां सीगा कित्थे ओ जिहड़ियां कालियां भेडां चार आईयां सी उत्थे, कहिंदा कालियां झंडियां विखाउणियां, मैं तां सीगा कि थोनूं हरी झंडी विखाउणगे ते कप्तान नूं काली झंडी विखाउणगे, पुलिस दे करके एडी दलेरी विखाई गई कि काली झंडियां विरोध करन वालिआं दा, नजायज़ शराब दा कारोबार करन वालिआं दा, ये धरने मारन वालिआं नूं काली झंडी ते शराब कढ़न वाले नूं सोनिया गांधी दी हरी झंडी, कमाल हो गई यार, मतलब ये जमाना गुटका साहब दी सौ खाण वाला कप्तान, और मेरे वीरो रब दे रंग वेख लो किड्डे आ, रब दे नां ते कदे सियासत ना करिओ, और सुखबीर जी जिहड़ी इह गल कहिंदे अज मैं सहमत हुंदा कि जिहड़ा गुरु ग्रंथ साहिब महाराज दे नां ते जां गुरु साहिब दे नां ते सियासत करे उहदा कख ना रवे, और वेखो नज़ारा रब दा, फिर जिहने गुटका साहिब फड़ाया उत्थे उह ध्यान नाल वेखिओ किहड़ा सी एम एल ए, सिक्की जकारा छड्डण वाले कौन सी, और जीते आ 100 बंदे मरण दा अंजाम लग रिहा एम एल ए सिक्की दा पीए जर्मन, उस हलके च सारा कारा वापर रहा क्योंकि सियासत करते सी, दिलो रब नू याद नहीं करते सी, इसलिए मेरे वीरो आ
कैबिनेट तक रौला पै गया शराब का। चीफ सैकटरी तो वड्डा अफसर कोई नहीं, चीफ सैकटरी ने रौला पाया। आ रब का वास्ता वजीरो, नजायज शराब कढ़न वाले का साथ ना दिओ। एक घर ही नहीं रौला पिया, खन्ने रौला पिया, राजपुरे रौला पिया, रोपड़ रौला पिया, गुरदासपुर। जेड़ा धार्मिक एडवाइजर है ना कैप्टन कप्तान का, नौ पता वह की है, सरना। सरने की धी तो चलाउंदी उत्थे फैक्टरी, तो उत्थे कहड़ा इह जा जूस बनाउंदी है, जेड़ा सेब वाला जूस या मैंगो शेक बनाउंदी है, उत्थों बनाउंदी यही कुछ है। उहदे ट्रक फड़े गए, उदों कोई कार्रवाई ना की, तो अज रिजल्ट की निकलिया कि 200 गरीब बंदा दी डैथ हो गई, और जिन्हां दे कारण हुई है वो अज भी कुर्सियां ते बैठे। चीफ सैकटरी ने रौला पाया, चीफ सैकटरी नूं चुप कराउणा सी, ते चीफ सैकटरी नूं कहिंदे तू 2 महीने तक रिटायर हो जाना, घरे बैठेगा, जे चुप रहेगा ते तेनूं झंडी ला देंगे। उहनूं चेयरमैन बनाता पंजाब दे पाणियां दा, क्योंकि वह वजीरा दी पोल खोलन तो चुप कर गया, मगर नुकसान किहदा हो गया, पंजाब दे लोकां दा। इसलिए मेरे वीरो, लोकां दा जानी माली नुकसान, 5600 करोड़ दा मालीए दा नुकसान, और पुलिस नूं सब पता है, जे कप्तान साहब ध्रुव धइए वर्गे डकैतां दे मगर आके खलोना, तो फिर लख लानता ने बाकी SHO DSP इन्हां नूं कादे लई सस्पेंड कर दिओ, क्योंकि ये पंजाबी ने, इस मां धरती तो जम्मे है। और वड्डी गल, थोनू कोई होर कोई काबिल SSP लभदा नहीं, ये अफसोस नाल कहना पैंदा है कि सोच बेईमान हो गई। इसलिए मेरे वीरो, बहुत लंबा समा मैं थोड़ा समा तो लै गया, मैं अखीरली गल करके चलिया। मैं तो पुलिस वाले वीर ही बड़ा कुछ दस देंगे, एवें अज गरेवाल साहब तो ज़्यादा कर गए इन्हों, ये पुलिस वाले कुछ चंगे भी ने। आ मैनू हूँ एक इंटैलीजेंस का वीर दे के गया, आ तुसी दस दिओ, मैनू तो इन्हों का नहीं पता। आ विकास मेहता, मेहता एक एक्स प्रधान MC खन्ने का, कहिंदा ये भी शराब का ठेकेदार ही है। एक अमित तिवारी है यूथ का प्रधान, कहिंदे इहदे भी हिस्से ने। एक यादविंदर जंडाली चेयरमैन है जिला परिषद, कहिंदा इहदा भी पास टाइम इसे काम ते हुंदा, इहदा भी टाइम इसे काम नूं टप्पदा। एक जतिंदर पाठक ब्लाक का प्रधान, ये सारिया की एक चेयरमैन मार्केट कमेटी लंबी चौड़ी मैनू लिस्ट दे के गया, कहिंदा ये सारी रले है। और मैं तो बधाई एक नूं दिंदा आ प्रताप सिंह बाजवे नूं, ते थोड़े वाले दूलो साहब नूं। मैं मैनू सीगा कि दूलो साहब च पुराने वाला करंट नहीं रहा, मगर स्वाद लियाता वो तिवाड़ी जहाँ, मैंने लगता धरना मरन गया से घर के बार, अमित तिवाड़ी ओ गया भारा जहा मुंडा, आहो लगता है कुछ खाता पीता है तगड़ा, वो गया सी धरना मारन। दूलो साहब ने जो बस कराई उन्हां दी, जो बस कराई वह तो ऐ करते धरती पाड़ जे तो कि बिच ही डिग जाइए, ये दूलो के सामना ना करना पवे। मैं अज उन्हें दोवें MP का अज अपनी स्टेज तो सच का साथ देने, और असली गल है जेड़ी, मैं भी प्रताप सिंह बाजवा सबका प्रधान भी है, मुख्यमंत्री का दावेदार भी है, दोवें कांग्रेस के प्रधान ने मौजूदा प्रधान नूं सोनिया गांधी दे चमचे नूं सिखा दी लाशा ते मजाक उड़ाउण वाले दिल्ली दे नसलकुशी नूं सही आखण वाले उस जाखड़ नूं भी की कहिंदे आ, इह तां तोता है सोनिया गांधी दा, कप्तान दा, जिहड़ा चूरी खवा जे उहदी गल करदा। मुड़ के तोता भी नहीं बोलिया उहनां दे उल्ट, बंद करा दी बोलती, जे तू सच्चा ते हुण केड़ा करे, तेनू कप्तान चूरी नहीं खवाउण रहा, जां गुरकीरत कोटली चूरी नहीं खवाउण रहा, तू तो बड़ा मगर गया सी। मैनू याद है पिछली वारी जदों रौला पिया सी, एक कंबोज जलालपुरे पिछे पटियाले गया सी, उदों चूरी खवाई सी,
ते रौला पौंदा सी हुण बाजवे दे कहण वांगू चोरी मुक गई ते कांग्रेस दा तोता चुप कर गया। इसलिए मेरे वीरो ये हक सच की लड़ाई आ। जे इहदे बाद असी उह सेह वाला मुंडा जिहनूं पहला गोली मारी वड्डे वीर नूं साडा सरपंच है पुलिस की वेखो ये कादी सियासत है यार, ये कादी पॉलिटिक्स है। एक माँ के नौजवान पुत नूं पहला खा गई कांग्रेस, अज दूजे नूं खा गई, और उन्हां दी मदद कौन करता है। मैनूं बड़े अफसोस नाल कहना पैंदा साहब अमरीक सिंह जी ढिल्लों साहब, मैं थोनू चंगिया चो समझदा सी कि तुसी चलो चार पांच आरी एम एल ए बने कोई गल सही करोगे, मगर तुसी गलत बंदिया दा साथ दे के अज उस माँ दी जे हाए लग गई ना ते अगली इलैक्शन विधानसभा की पौड़ियां ते नहीं चढ़न दूगी। हाए मैं इन्नी गल दस दिना। इसलिए मेरे वीरो तगड़े हो जाओ, मैं दो कनारे लाऊं कांग्रेस सरकार हले आया नहीं करंट थोड़े च, कांग्रेस सरकार सोनिया गांधी 5600 करोड़ मालिया खान वाली कांग्रेस मुर्दाबाद, जेड़े पैसे खजाने च जाने सी किसी गरीब की पेंशन शगन स्कीम किसी होर स्कीम नाल जाने सी, और इन्हां नूं पुट्ठे लमकाओगे एमएलएयां नूं इस तरह डिगू 5600 करोड़ धरती ते लोकां दे कर्जे माफ कर दिओ, लोकां दा भला कर दिओ। अज दी बहुत बहुत इस रोस धरने की समुची टीम नूं वधाई। अज थोड़ा भी एक तरीके का आजादी दिवस ही मैं वेख रहा, इन्ना करंट मैं पहला नहीं वेख्या। पहला तो वह पुराना बंदा है तो साडा ही, मगर थोड़ी बैटरी डाउन कर छड़दा सी, लड़ा छड़दा सी। हुण जिवें कट्ठे होए हो ना आपदी गड्डी मगर लिखा दिओ बुरी नज़र आले तेरा मूँह काला नज़र ना लग जाए। बख्शिश करन वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। बहुत ही सत्कारयोग मजीठिया साहब ने विस्तार दे विच कांग्रेस सरकार का जो काला चिट्ठा सी थोड़े सामने रखिया। धरने लगातार चल रहे हैं, बादल साहब की अगवाई दे विच सब कुछ हो रहा। हुण मैं बेनती करूँगा साहब शरणजीत सिंह ढिल्लों साहब सबका कैबिनेट मंत्री ढिल्लों साहब बहुत ही सत्कारयोग पंजाब दी आन ते शान श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सरदार सुखबीर सिंह बादल जी, बहुत ही सत्कारयोग पंजाब दे नौजवानों दे दिलां दी धड़कन साहब बिकरम सिंह जी मजीठिया जी, श्रोमणी अकाली दल की समुची लीडरशिप, इस खन्ने हल्के की समुची लीडरशिप ते खन्ने हल्के दे कोने कोने तो आए हुए मेरे सत्कार जो बजुर्गो नौजवानों मेरी भैनों ते मिताओ, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। मजीठिया साहब ने बहुत ही वधिया तरीके दे नाल विस्तार दे विच तुहाडे नाल कांग्रेस ये जालम सरकार का सारा चिट्ठा तुहाडे सामने रखिया। मैं तो केवल तो केवल एक मिनट दे विच अपनी बेनती करके खिमा ले लेनी है। मैं तुहाडे को ही पुछना चाहना कि जेड़ी बाहो माजरे शराब की फैक्ट्री फड़ी गई,
एमएलए तो बिना सरकार तो बिना फैक्ट्री चल सकती सी, जिन्नी देर सरकार का उपर हथ ना हो इन्हां एमएलए का हथ ना हो जरूरत के खन्ने ने जरा दे एस एस पी के दफ्तर के नाल ये फैक्ट्री चलती हो। मित्रों तुहाडे पिंडां दे विच ट्रांसफार्मर सड़ जांदे ने, तुसीं फोन ते फोन करदे हो कि महीना हो गया साडा बिजली दा ट्रांसफार्मर सड़े नूं, साडी तार टुट्टी नूं महीना हो गया, कोई ट्रांसफार्मर नवा लाउण नहीं आउंदा, कोई तार जोड़न नहीं आउंदा। ते मित्रों 9 बजे बिजली का कनेक्शन अप्लाई किया हो, 1:30 बजे बागो बाग शराब की फैक्ट्री चल पवे, कोई कहता दाल चका है, ये जालमां की सरकार ने बर्बाद करके रख दिता पंजाब। मित्रों मैं बेनती करनी चाहना, साडी याददाश्त बड़ी कमजोर है, जदों भी कांग्रेस सरकार चाहे सेंटर दे विच आई चाहे पंजाब दे विच आई, साडे उत्ते तशद्दुद होए, जुल्म होए, ब्लू स्टार पेशा सानूं भुलना नहीं सी चाहीदा, सानूं दिल्ली दे कतलियां भुलने नहीं सी चाहीदे। उदों असी कहिंदे सी कांग्रेस नूं कदे वोट नहीं पाउणे, असी फिर उन्होंने माफ कर दिता, भुल गए। तो अज पंजाब के अंदर यह जहरीली शराब के नाल 500 परिवार बर्बाद हो गया। सरदार सुखबीर सिंह बादल जदों पता लग्या उस दिन शाम उन्हें घर चले गए, उन्हें घर चले गए, लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह सारे एमएलए सारे मिनिस्टर हाले तक एक बारी भी नहीं गए। जे कैप्टन गया तो 2 मील दूर होके घर के फतेह बुला के वापस आ गया। मित्रों मैं बेनती करनी चाहना, तकड़े रहो, लोगों को आस सी कि खन्ने दे विच शायद कट्ठ नहीं होना। मैनू कई वीर ने कहा जिहड़ा वीर खन्ने दे नाल गदारी करके गया उहदी गदारी तो बाद खन्ना जिला खन्ना हलका ऐडा मजबूत हो गया। जे पंजाब दे विच सब तो वधिया हलका बन रहा तो खन्ना हलका बन जा रहा। मैं तुहानूं इस गल की बधाई देनी चाहना। मित्रों मैं बेनती करनी चाहना, कोई कहना सरकार बदल दे विच साल रह गया, कोई 1.25 साल कहना। मित्रों मैं कहना 3 महीने रह गए, 3 महीने अगस्त ना चली गई, सितंबर अक्तूबर नवंबर ते दिसंबर 4 महीने की गल, जनवरी का महीना आया नहीं ते इलेक्शन का साल शुरू होया नहीं। मैं इस गल का विश्वास दवाना चाहना, बैठे ने सरदार सुखबीर सिंह बादल छाती तान के लोगों के गए ने जबर जुल्म के खिलाफ, छाती तान के टाकरा किया जन्म सरकार का, आने वाली सरकार तुहाडी होवेगी, श्रोमणी अकाली दल की सरकार होवेगी, गिर गिर के इन्हां दे कोलों बदले लवेंगे। मैनू कोई कहिंदा सी इत्थों दा वीडियो बड़ा माड़ा, ओ मित्रो वीडियो तो एक पासे रहा, इहनूं तां ला देंगे पंचायत सैकटरी दे देंगे जेल दे विच, ए बड़े बड़े अफसरां नूं सिद्धे करांगे जिहड़े श्रोमणी अकाली दल के वर्करां दे नाल धक्के करनगे। इन्हां कुछ कहिंदा होया तुहाडा सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। बहुत बहुत धन्नवाद ढिल्लों साहब। मैं बेनती करूँगा सरदार अटवाल साहब नूं, साबका स्पीकर ने जड़े कि वह भी संगत दे नाल अपनी हाजिरी लवाउण। अटवाल साहब बोले सो निहाल, मेरे बहुत ही सत्कारयोग प्रधान श्रोमणी अकाली दल सरदार सुखबीर सिंह जी बादल, मेरे सत्कारयोग
मजीठिया साहब जी, और मेरे लीडर साहबान, मेरे सत्कार योग साथी वीरो, वाहगुरु जी का खालसा, वाहगुरु जी की फतेह। मैं तुहाडे और सरदार सुखबीर सिंह जी बादल उन्होंने विचकार बहुता समा नहीं आन लगा, दो तीन मिनट में ही अपनी गल खत्म करके तुहाडे कोल खिमा लाँगा। पहली गल तो यह जो मैं कहनी चाहता, मैनू दुनिया फिरन का मौका मिलया है, मैनू दुनिया में जाण का मौका मिलया है। मैं ये गल वेखी है कि जेडे लोग किसी कौम गुलाम रखना चाहते ने, उन्हां लोगों दो पासे वल ला दिओ। एक तो ये सब तो वड्डी गल कि उस कौम निशाई कर दिओ, दूसरी गल जो करनी चाहते ने कि उन्हां दी एजुकेशन खत्म कर दिओ। एक निशाई कर दिओ, दूसरा एजुकेशन नू खत्म कर दिओ, वो कौम अपने आप गुलाम हो जाएगी। तो जो कैप्टन अमरिंदर सिंह और कांग्रेस की सरकार का जो रवैया है, जो सोच है, वो ये है कि पंजाब की जवानी निशाई करके खत्म कर दियो और बहुत सारे घर तबाह कर दियो। ये है कैप्टन अमरिंदर सिंह दी और कांग्रेस सरकार दी सारे देश और पंजाब नू दे। दूसरी गल मैं एक होर कहनी चाहता हाँ, वो ये कहनी चाहता हाँ जान वाले वीरां नू, भाई बड़ा लंबा सफर हो गया तय कर लिया राजनीति विच, जेड़ा कोई भी शख्स, जेड़ा कोई वर्कर, जेड़ा कोई लीडर एक बार अपने लैन तो लथ गया, मैं उसनू दोबारा सचड़ता देखिया नहीं है। इसलिए मैं बेनती करके जाना चाहता कि सरदार सुखबीर सिंह जी बादल ये सबूत है, जिस देश के सबूत पंजाब के लोगों की पांच बार बतौर चीफ मिनिस्टर ते अगवाई की है। इसलिए ना समझ लेना कि मैं सरदार प्रकाश सिंह बादल की इस करके तारीफ कर रहा हाँ कि उन्होंने मैनों पंजाब का स्पीकर दो बार बनाया। मैं इस करके तारीफ नहीं कर रहा कि उन्होंने मैनों देश का डिप्टी स्पीकर बनाया है। मैं इस करके तारीफ नहीं कर रहा कि यूएनओ तक देश की नुमाइंदगी करने का मौका दिता उन्होंने मैनों, बल्कि मैं इंसानियत तौर पर अपने गरीब भाईचारे को कहना चाहता हाँ, वो ये कहना चाहता हाँ कि भाई जे कोई साढ़े गरीब भाईचारे लई, साढ़े पछड़े वर्ग के पारे च भाईचारे लई जेकर कदे किसी ने सोचा है जां कदे कीता है, ते पंजाब दी धरती ने बड़े चीफ मिनिस्टर पैदा किए, लेकिन किसी ने ना कदे सोचा ते ना कदे कुछ कीता। जेकर सोचा है जां कीता है तो भाई सरदार प्रकाश सिंह बादल ने ही साडे लई कीता है। इसलिए मैं बेनती करके जाना चाहता हाँ कि सरदार प्रकाश सिंह जी बादल उन्होंने सपुत्र सरदार सुखबीर सिंह जी बादल आने वाले पंजाब के चीफ मिनिस्टर होंगे।
इसलिए मैं बेनती करके जाना अपने पछड़े भाईचारे नो। वैसे दुखी तो सारे ही ने, किसान दुखी है, शहरी सुखी दुखी है, दुखी सारे ही ने, पर भाई जो अपने लोगों के नाल ये कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जो धोखा किया है उदे तो आपू कदे उन्हों माफ नहीं करना चाहिए। जिमें मैं शुरू च कहा कि जिस किसी कौम को गुलाम बनाना है उसकी एजुकेशन खत्म कर दो। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पिछले 3 साल तो लगातार साढ़े बच्चों का वजीफा नहीं दिता। जदों के पिछली दाल दिया ये राजस्थान की सरकार, ये हरियाणा की सरकार, ये मध्य प्रदेश की सरकार, ये महाराष्ट्र की सरकार, ये हिमाचल की सरकार, इन्हां सारिया ने अपना सारे का सारा साढ़े बच्चों का जड़ा पोस्ट ग्रेजुएशन का जड़ा वजीफा है वो दे दिता है। लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह ने साढ़े बच्चों वो इस्तीफा वो वजीफा जड़ा है वो नहीं दिता, किसी होर पासे वो खर्च करना चाहता है। इसलिए मैं बेनती करके जाना चाहता हाँ, कदे सोचियो लखां ते हजारां बच्चे साढ़े ये वजीफा ना मिलन करके किन्ने तबाही दे राह ते पे होणगे, इसका शायद तुसीं अज अंदाजा ना ला सको। इसलिए मैं बेनती करके जाना चाहता और कांग्रेस नो और कैप्टन अमरिंदर सिंह जी नो एक गल कह के जाना चाहता हाँ, ये गरीब लोग जड़े पछड़े वर्ग के लोग जड़े ने पंजाब विच 40% के करीब लोग खाने, ये मैं कहना चाहता हाँ, जे लोग कैप्टन साहब नो गद्दी ते बिठा सकते हैं तो भाई आने वाले समय में ठुटे मार के ला भी सकते हैं। इसलिए मैं बेनती करके जाना चाहता कि आपू श्रोमणी अकाली दल सरदार सुखबीर सिंह जी बादल इन्हों ने मगर चिट्टान वाग आपू खड़ोना चाहिए ता जो ये पंजाब और आप सारे का भला है। बहुत बहुत धन्यवाद। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की। बहुत ही सत्कारयोग दोस्तों, जिथे तुसी 10 बजे से बैठे हो थोड़े चरणों की बेनती कर लगे कि अपने पार्टी के प्रधान साहब जिन्ना चिर तक अपनी स्पीच नूं विराम नहीं दिंदे, मेरी थोड़े चरणों की बेनती आ कि तुसी इसे तरह सजे रहना। 2 नारे लाऊंगा उस तो बाद मैं बेनती करूँगा बल साहब नूं। श्रोमणी अकाली दल, श्रोमणी अकाली दल सरदार सुखबीर सिंह जी बादल, सरदार सुखबीर सिंह जी बादल। बेनती करूंगा मैं प्रधान साहब जी ते संगत दिन अपने विचार संध कर। वाहेगुरु जी का खालसा। गुरु प्यारी साध संगत जी, गज के फतेह बुलाओ। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।
ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਦੂਜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਮਾਨ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਉਸ ਕੰਪਨੀ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੰਪਨੀ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਲਈਏ ਫਿਰ ਪਛਤਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ। ਉਵੇਂ ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੂਬੇ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇਣੀ ਹੈ ਜੇ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਪਿਛੋਕੜ ਚੰਗਾ ਹੋਏ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਵਾਨ ਦਾ ਪੱਕਾ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਦਰਦ ਹੋਏ ਗਰੀਬ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਬਹਿ ਉਹ ਚੰਗੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰੂਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰੂਗਾ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰੂਗਾ। ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਬਾਰੇ ਕਿ ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਫਿਕਰ ਹੈ ਨਾ ਪਰਵਾਹ ਫਿਰ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸੂਬੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ ਸੀ 2002 ਤੋਂ 2007 ਵਿੱਚ 2002 ਤੋਂ 2007 ਵਿੱਚ 5 ਸਾਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਰਿਹਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਤਰੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਦਾ ਜਵਾਨ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜੇ ਜਵਾਨ 'ਤੇ ਖੜਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਮੌਕਾ ਪ੍ਰਸਤ ਜੇ ਕੰਮ ਚਾਹੀਦਾ ਕੁਛ ਮਰਜ਼ੀ ਕਵਾ ਲਓ ਆਈ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਆਈ ਫਰਕ ਹੈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਅਤੇ ਦੂਜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦਾ। ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇਖ ਲਓ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਪਰ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚੋਂ ਜੇ ਇੱਕ ਅਸੂਲੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਧਰਮ ਨਾਲੋਂ ਡਰਨ ਵਾਲੀ ਪਾਰੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਿਸ ਉਹ ਪਿਛੋਕੜ ਜਿਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਉਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਹੈ। ਦੋ ਤੋਂ 2007 ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਮਾਫੀਆ ਪੌਂਟੀ ਚੱਡਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ਰਾਬ ਪੌਂਟੀ ਚੱਡੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ 2002 'ਚ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ 1430 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸ਼ਰਾਬ ਤੋਂ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਸੀ 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਗਈ 1430 ਤੋਂ ਘੱਟ ਕੇ 1300 ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਗਿਆ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਕੋਈ ਸੂਬਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਪੈਸਾ ਘਟਿਆ ਇਕੱਲਾ ਉਦੋਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਘਟਿਆ ਸੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨੇ। ਹੁਣ ਵੀ 5000 ਕਰੋੜ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੱਡਿਆ ਸੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣੇ 1300 ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ 5000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸਾਲ ਦਾ ਕਰਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ 5000  'ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੱਡਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਪੌਣੇ ਚਾਰ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ 3500 ਕਰੋੜ 'ਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਖਾਲੀ ਅੱਜ ਤਾਂਹੀਓ ਹੈ ਤਾਂਹੀਓ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪੈਨਸ਼ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤਾਂਹੀਓ ਆਟਾ ਦਾਲ ਦੇ ਕਾਰਡ ਕੱਟ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਪੈਸਾ ਬਚਾ ਲਈਏ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀਆਂ ਤਾਂਹੀਓ ਸ਼ਗਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ। ਐਸੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਆਇਆ
याद करो बादल साहब मुख्यमंत्री 10 साल सी, तकरीबन 5 to 7 lakh ऐसी बच्चों नूं असीं कॉलेजां पढ़ाउंदे सी मुफ्त। अज जदों दा कैप्टन आया सारे बंद कर दिता, अज बेचारे बच्चे पढ़ नहीं सकते एसी भाईचारे दे। मेहरबानी कांग्रेस दी क्यों? क्योंकि खजाना भरन की बजाय खजाना लुट्टन लगे है। उवें ही रेते का काम है। मैं अज कह सकदा आपां छोटे मोटे जिवें विक्रम ने गल कीता कि दोषी तो SSP हुंदा है, सस्पेंड आपां थानेदार नूं कर दिंदे आ। सही बने ते आ जिहड़े छोटे मोटे बंदे फड़ रहे हैं, असली माफिया इन्हां दे MLA है, असली शराब दा रेते दे माफिया MLA आप है, आप चला रहे हैं, सारे आप लगे हैं चलाउण, करोड़ों रुपया इकट्ठा करन ते लगे हैं, लुट्टन ते लगे हैं। ऐ लगे है जिवें कोई हुण पूरी जिंदगी उन्होंने सियासत नहीं करनी, ऐ लगे है दो हत्थां नाल, कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं, लोकी मर जाण जिउण कोई फिक्र नहीं। आई जिहड़ा जिथे माझे विच अमृतसर कोले जंडियाला हलका है, जंडियाला हलके जिथे मतलब 40 लोग मारे गए हैं उन शराब नाल, कोई 1.5 महीना पहले एक्साइज महकमे के अफसर ने उसी पिंडां च छापा मारिया, जाली शराब फड़न वाले लोगों को फड़िया। कांग्रेस के डैडी MLA ने वह अफसर घेर लिया, पुलिस बुला ली, पुलिस तो एक्साइज अफसर के खिलाफ परचा कराता, देखो ते फिर बयान दिता अखबारों खड़ के कि मेरे हल्के विच कोई भी एक्साइज का महकमा छापा नहीं मार सकता जाली शराब का। आ कांग्रेस का MLA ने शरेआम अखबारों किया, ये तो वध की हो सकता। कैप्टन क्यों नहीं चुप बैठा है? क्योंकि जिन्ना पैसा इकट्ठा हुंदा है तकरीबन मैं लगता 1000 करोड़ तो उत्ते पिछले 200-250 करोड़ रुपया साल का सोनिया गांधी को जांदा, कांग्रेस को जांदा, ताइयो चुप बैठे है इकट्ठा करके। आप भागीदार है, महीना लेंदे है, आ सारा कुछ चलाउंदे है, मैनू कहन की लोड़ नहीं, थोनू सारे नू पता है, बच्चा बच्चा जानता है। सरकार चल रही है कोई? ऐ लगता कोई सरकार है? मुख्यमंत्री कितने दिखाई देता है? मैं कहना ये तो ढीठ बंदा नहीं मैं देखा, आप कह कह के भी थक गया फिर भी नहीं निकलता अपने घरों। मैं गिन रहा सी, मैं अफसरों नूं पता कराया, मैं क्या मैनू दसो कि पंजाब विच कैप्टन अमरिंदर सिंह चंडीगढ़ तो पंजाब किन्नी वार पौने 4 सालों आया है? मैनू पुलिस वाले जिहड़े देखते हैं CM सिक्योरिटी वाले मैनू पुराने साथ जानते सी, वो कहिंदे 7 वार है पंजाब पौने 4 सालों च। आ मुख्यमंत्री है, कल मैं पटियाले सी जिथों का MLA है, मैं पूछा पौने अपने घरे महलों च कदों आया उत्थे पटियाले, वो कहिंदा जी कल्ली 1 बार आया जदों दी माता का संस्कार सी उदों आया सी पटियाले। आ तां मुख्यमंत्री है जा, अपना की कर लूगा? जिवें मैं कहा गलती आप तो हुई है बगैर पछोकड़ देखे, या अपन पहले ही देख लेना सी कि जिहड़े कांग्रेसी है अमरिंदर सिंह कि यार जिहड़ा बंदा गुटका साहब की सहु खा के मुकर जे कि वह गुरु का सत्कार करता अपने पिंडां च, जे कोई लड़ाई हो जाए आप की कहने होने हैं आ गुरु घर चलीए। जिहड़े बंदे गुरु तो डर परमात्मा तो डरते हैं गुरु घर नहीं जाते, जो झूठा हो गुरु घर नहीं जाते। तो इतने शोरेआम गुटका साहब की सहु खा के तख्त दमदमा साहब हथ करके सहु खा रहे हैं, तो नाल दे कांग्रेसी जकारे छड़ रहे हैं। हुण आ सिखी की गल आ करनगे जिहड़ा गुरु साहब का सत्कार नहीं, गुरु साहब का सत्कार नहीं करते वह सिखी की गल करनगे? वह कहणगे कि श्रोमणी अकाली दल बेअदबी करवाउंदी है,
कहेंगे उस पार्टी नू जिस पार्टी का वर्कर अपनी गुरु वास्ते अपनी सीस कटा सकता उस पार्टी नू कांग्रेसियों तो सर्टिफिकेट लवेंगे आपां जिहड़े कांग्रेसी टैंकां तोपां नाल दरबार साहब ते हमला करते हैं उन्हां दी गल्लां चाहवांगे जिन्हां ने हजारां सिख भैण भरावां दा कतलेआम कीता ते रोज गांधी गांधी करते गांधी सोनिया गांधी राहुल गांधी राजीव गांधी इंदिरा गांधी का नाम लैके मत्था टेकते हैं उस पार्टी नूं आपां उहदे च गल चाहवांगे। एक पासे थोड़े अपने हैं थोड़े अपने परिवार है सही मैंने तो श्रोमणी अकाली दल एक परिवार है पंजाबियों का परिवार है थोड़ा परिवार है पंजाबियों का परिवार असी अकाली दल के लीडर वर्कर जिंदे भी पंजाब वास्ते तो मरते भी पंजाब वास्ते है। जो बादल साहब मुख्यमंत्री बनते हैं मेरे पिता बादल साहब की मैनू याद है मुख्यमंत्री बने पहले दिन क्या कैबिनेट च बैठे सी कहिंदे सब तो पहला काम करना है जिथे जिथे अपने गुरु साहब गए सी उह शहरां नू सजाओ पहले तुसीं देख लो जिन्ने भी सिख कौम दे इतिहासिक शहर है सब तो वध जाके देखो सारा काम उत्थे बहुत सोहना बनाया। श्री आनंदपुर साहब जाके देखो जो श्री आनंदपुर साहब जिन्ना पैसा लग्या कर दो 700-800 हज़ार करोड़ लग्या होना है वध लग्या होना है सारा ही श्रोमणी अकाली दल दे सरकार ने लाया। उवें तरन तारण साहब चले जाओ उवें श्री मुक्तसर साहब चले जाओ उवें तख्त तलवंडी साहब चले जाओ एक भी इट कांग्रेस की नहीं लाई। तुसी ऐ कर लो तुसी इन्ना टीवी देख रहे हो तुसी टीवी तो देख लिया दरबार साहब सवेरे किन्ने कांग्रेसी पिछले चार साल मत्था टेकन आते थोड़ा कांग्रेस ही नहीं देखूगा तो वह सिखी की गल करते हैं वो थोनू बदनाम करने की कोशिश करते हैं। यार पिछोकड़ देखो साहब प्रकाश सिंह बादल का श्रोमणी अकाली दल का 25 साल 5 बार मुख्यमंत्री बनना बहुत औखा एक बार MLA बन जाता एक बार पिंड का सरपंच बन जाता बस कर बस हो जाती वो लोगों को खुश करना 5 बार क्यों बने क्योंकि जबान दे पक्के है। जे बादल साहब ने कहा था ट्यूबवैल का बिल माफ असी 4 साल नहीं सरकार दे डीके असी पहली कैबिनेट मीटिंग पहले हफ्ते जी असी मुफ्त करते सी जे असी किया आटा दाल देवांगे गरीबां नूं तां दे के छड्या आउण सार जे असी किया शगन देवांगे दित्ता जे असी क्या सड़कां बनावांगे देखो कह जी सड़कां बनाईया कह जे पुल बनाए आ तुसी याद करो थोड़े इत्थे आ इलाके एडे रेलवे फाटक थानू आउंदे सी यार हुण कितें रेलवे फाटक देखिया पहले समराले रुक जांदा सी इधर जांदा सी खन्ने मतलब अज आ भी पुल मैं कहना सारे जिन्ने पुल है पंजाब च सारी बादल साहब ने बनाए है नहीं तो 2-2 घंटे तुसीं फाटकां च रुक जांदे सी। एक भी निशानी नहीं असी तो छोटिया छोटिया चीजा करते सी। मैनू याद है बादल साहब तलवंडी साहब वो मत्था टेकन गए बुजुर्ग माइया बादल साहब को आईया बादल साहब कह लगिया बादल साहब साडा बड़ा जी करता है हजूर साहब जाके दर्शन करना पर साढ़े को पैसा नहीं साधन नहीं दूर बहुत है साड़ी जिंदगी की ख्वाहिश पूरी कर दो सानू हजूर साहब के दर्शन करा दो। बुजुर्ग माइया बादल साहब मिलिया तलवंडी साहब शाम को कैबिनेट मीटिंग सी चंडीगढ़ बादल साहब आए तो सारे असी बैठे से कह लगे मैं फैसला किया अज तो मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा शुरू करते हैं बेचारे गरीब जिहड़े धार्मिक स्थानों पर नहीं जा सकते उन्होंने आप सरकारी तौर पर लेके जावे तो देखो मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा शुरू की तो कैप्टन कैप्टन
अनुसार बंद करती अनुसार। जे आ तीर्थ यात्रा करवाएंगे आ तो शराब दी फैक्ट्रिया की कांग्रेसी यात्रा करेंगे मिला सारे। आ नौजवान कहिंदे घर घर नौकरी सारिआं नूं डीएसपी ला दा सी कैप्टन ने तो उदों फार्म भराए सी तुहाडे कोल सारिआं तों सारिआं नूं पुछदा किन्ना की चाहिदा थाणेदार लगना डीएसपी लगना ते किधर की घर घर नौकरी। आ इत्थे पुलिस वाले बैठ खड़े है जिन्ने नौजवान पुलिस वाले है सारे नूं पता कर लो कदों भर्ती होए है उदों ही भर्ती होए जदों सरदार आदल मसा मुख्यमंत्री है। तुसी याद करो ढाई ढाई तीन तीन लाख सरकारी नौकरियां पदतियां एक बंदा नहीं कह सकता पैसा लिता या कुछ हो मैरिट ते दित्तियां असी कोई लारे नहीं लाए। आ नौजवान जिम खेडां दा समान मैं लगता बल्ला घर हर पिंड बल्ला दा तीन तीन बार जिम देते होने खेडां दा समान जिंदा कबड्डी वर्ल्ड कप करवाउंदे हुंदे सी मेला लग जांदा सी हर साल नौजवान तैयारी करदे सी कबड्डी दी अपना खेड मां खेड कैप्टन आया नाल देना बंद। मैं कैप्टन साहब नूं पुछना चाहुंदा यार चालू की चीज कीता तां बंद तक कर दिता। आ जिहड़े सेवा केंद्र खोले सी थोड़ी सेवा तो थोनू सरकारी दफ्तरां जाण दी बजाय अपने पिंडां च काम करा सकदे सी आ भी बंद कराता मुफ्त गरीबां नूं मुफ्त दवाई खाने खोले सी वह भी मुफ्त बंद कराते। फिर किस हक नाल वोटां मंगूगा। इस करके मैं बेनती करना पिछोकड़ बहुत जरूरी है। आ हुण आम आदमी पार्टी का प्रधान कौन है पंजाब का भगवंत मान उहदा पिछोकड़ पता है कैप्टन अमरिंदर सिंह ने गुटका साहब की सहुं खाधी ते भगवंत मान ने की सहुं खाधी अपनी मां की वो अपनी स्टेज पर मां नूं लेके आया। देखो उन्हां दी बल्ला दा डरदे ही नहीं रब तो यार अपने मां नूं स्टेज पर लिया के सारे सामने टीवी सामने मां के सिर पर हाथ रखिया कि मैं मां की सहुं खाना अज के बाद शराब नहीं पीऊंगा अगले दिन ही टली हो गया। यार हुण वो बंदे नूं आपां विश्वास करांगे जिहड़ा अपनी मां नूं नहीं बख्शता। रोज पार्लीमेंट डक्या हुंदा शराब का डक्या हुंदा एम पी सानू आके कहिंदे है यार पंजाब दे लोग कित्थों खड़ा हुंदा किवें जित जांदा है डक्या हुंदा शराब का। यार ओही कहना पिछोकड़ श्रोमणी अकाली दल बादल साहब का जीवन बारे बादल साहब की सोच बारे बादल साहब की श्रोमणी अकाली दल की तपस्या बारे मेहनत बारे सारे जानते हो। मैं कहना तुसी एक दिन चल पो एक कोने तो पंजाब दे जिहड़ा भी कोई सड़क बनी होगी पुल बनाया होगा या कोई थर्मल प्लांट बनाया होगा उत्थे कोले जाके कल्ला नीह पत्र देख लियो सारे ही सरदार प्रकाश सिंह बादल दे लखे होणगे एक भी कांग्रेस का नहीं। कांग्रेस का एक भी निशानी थोनू नहीं दिखूगी एक भी। मैं तो दुख लग्या जो विरासती मार्ग बड़े प्यार ना सत्कार नाल श्री दरबार साहब के सामने विरासती मार्ग बनाया अज जाके हालत देखो जिहड़े असी सफाई कर्मचारी रखे सी विरासती मार्ग की सफाई करने वास्ते इन्होंने चार साल तनखा नहीं दी उन्होंने कट दिता अज कोई सफाई करने वाले नहीं उत्थे कोई बिजली दे खंभे खराब हुई जाते ट्यूबा खराब हुई पाइया कोई परवाह नहीं क्योंकि दिलों सत्कार नहीं गुरु का। अपने तुसी श्रोमणी अकाली दल के कोई वर्कर होए उहदा दिल पाड़ के देख लो गुरु साहब इत्थे बसे है ते कांग्रेसियां दे दिला शराब दियां बोतलां बसियां। आ सारे जिन्ना काम जाली सारे कांग्रेसी करते हैं कोई फिक्र परवाह नहीं। हुण मैं कल तुसी हैरानी की गल है कल मैं जलालपुर घनौर हल्के का एम एल ए जिहदी डिस्टिलरी फड़ी गई है उहदे धरना देण गए मैं तो जाली शराब के खिलाफ धरना देण गया मैं होर तो नहीं कोई गलत काम किया जलाली शराब की फैक्ट्री दे मैनू काले झंडे दिखा रहे हैं जाली शराब रोकण वास्ते गए हैं तो काले झंडे एम एल ए आप खड़के दिखा रहा है
फिर होर कोई सबूत की लोड़ है या शर्म करो, शर्म करो। तबाह करता पंजाब, तबाह करता। चार साल आप पिछे चले गए। मैं तेनों इन्ना कहना चाहना है जे अपनी अज सरकार होंगी पंजाब किते ना किते होना सी, क्योंकि दिलों साडे मन जज्बा करन दा। असी पंजाब नूं घर समझदे हां। हर इंसान दे दिल च हुंदा कि मैं घर नूं अगे करां, घर नूं सजावां, घर च तरक्की लैके आ। अकाली दल दे वर्कर ते लीडरां दे दिल च पंजाब अपना घर बसिया है, कांग्रेसियां दे नहीं है। आ कांग्रेसी ते आम आदमी पार्टी हुक्म लैंदे है दिल्ली तों। एक केजरीवाल बैठा है, महागप्पी एक दूजा है, गांधी परिवार है। जो हुक्म करनगे, जे कैप्टन नूं कहणगे बह जा बह जूगा, खड़े हो जा खड़े हो जूगा, ते तुहानूं पता उन्हां दे दिल च कोई तुहाडे प्रति सत्कार नहीं। अज धरना देण वास्ते कट्ठे होए हैं। मैं वधाई देना चाहना है, सारी लीडरशिप कट्ठी है। मैनू एक दुख भी आता है, कई लोग अपने आप नूं टकसाली कहिंदे है। जिहड़ा पार्टी नूं छड़ जाए टकसाली नहीं, जाली है। साहब प्रकाश सिंह जी बादल नूं पुछिया सवाल कि जी कई लोग छड़ के अपने आप नूं टकसाली कहिंदे है, टकसाली का मतलब की है? बादल साहब ने कहा टकसाली वो भावें सिर वड्या जाए पार्टी नूं नहीं छड़दा, वो टकसाली है। टकसाली वो नहीं कि एक दी मैं खंडे तो हार गया हूं मैनू होर जगह टिकट दे दो ते जे ना दित्ती फिर मैं चलिया। टकसाली वो नहीं कि मैनू चेयरमैन बनाया नहीं ते इस करके मैं चलिया। मैं दसा, मैं उन्हां नूं दसना चाहना जिहड़े अपने आप नूं सोचदे कि छड्ड के असी पार्टी नूं कमजोर कर दांगे। मैं उन्हां नूं दसना चाहना मुख्यमंत्री बनाउण वाला परमात्मा उन्हां दे हत्थ कुछ नहीं। जिहदे सिर ते परमात्मा दा हत्थ है, इह जे कोई मर्जी जिहड़े पिट दे शुरू मारदे चले जाण कोई फर्क नहीं पैंदा। मैं कहना तकड़े हो के निकलते हैं, तो मैं खंडे वाले देख लिया अज तगड़े किन्ने सारे इकट्ठे होके बैठे हैं। पहले लड़ाई जाते से एक दूजे दूजे, इस करके आ जड़े लोग जड़े अपने आप नूं आ सारे लोग कांग्रेस की शह से चल रहे हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इन्हों खड़ा किया है। कैप्टन अमरिंदर सिंह सोचता है कि ऐसे जालियां मैं नवी पार्टी बना के खड़े टिकटा उन्होंने पार्टी खड़ी करूंगा तो अकाली दल की वोट घट जूगी। कैप्टन साहब सुपने लेने बंद करो, तो जालियां भी कहना सुपने लेने बंद करो। सरकार अगली पंथ की बननी है, पंजाबियों की बननी है, श्रोमणी अकाली दल की बननी है। तो मैं थोनू तो मैं एक गल थोड़े दो गल मैं जरूर कहूँगा, परमात्मा मेहर करे सरकार अपनी बन जाए। पहला काम करांगे जिहड़े एससी बच्चों की स्कॉलरशिप बंद की इन्होंने, जिहड़े एससी बच्चों की पढ़ाई तो वांझे रख दिते, सारे एससी बच्चों फिर तो स्कॉलरशिप देवांगे तो उन्होंने कॉलेज पढ़ावांगे। दूजी गल जिहड़े अपने पिंडां विच ना इत्थे सीवरेज है ना पिंडां च गलियां पक्कियां है, सरकार बनते पांच सालां दे अंदर सारे 13,000 ते 13,000 पिंडां विच शहरां वांगू सीमेंट दीआं गलियां सीवरेज ते फिरनियां सीमेंट दीआं होणगीआं। बाकी कीड़ियां गल्लां तुहानूं हर दस्सदे रहांगे, पर एक गल दस्सदा जो जबान कर दित्ती भावें सिर वड्या जाए पूरी करदे हैं। तुहानूं सारे ते विश्वास है। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।